अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब होंगे ठीक। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि रोज़ नई से नई वीडियो आपको मिल जाए। ये चेक करो मेरे विलेज का कितना प्यारा व्यू है। बारिश आई हुई है। ये देखें, बारिश बनी हुई है ऊपर, हवा चल रही है ठंडी ठंडी। ये चेक करें, इतना खूबसूरत मौसम है आज इधर। ये परिंदे भी हवा में मज़े ले रहे हैं। ये देखें, सुबह में उस तरफ था, यहाँ वो आपको नज़र आ रहा है ना, सुबह में उधर था, अभी मैं इधर आया हूँ। ये देखें मेरी भैंसें फुल इंजॉय कर रही हैं आज बारिश के मौसम में। ये देखो बर्ड्स कैसे बैठे हुए ऊपर इंजॉय कर रहे हैं मौसम को। इधर भी देखो, ये जो आपको डंडे नज़र आ रहे हैं ना, यहाँ पे करेले लगे हैं, सब्जियां लगी हैं यहाँ पे, और ये बाजरा है सामने। और वो सामने हमारा गांव है। ये कैसे मज़े ले रहे हैं। अभी मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, पास नदी। ये भी बारिश के पानी से भरा है, देखो। इधर भी कीचड़ बहुत बना है। ये चेक करें, कौवे भी नहा रहे हैं। ये देखें, ठंडा ठंडा पानी। अभी जैसे बादल गरज रहे हैं। कितना प्यारा व्यू है हमारे गांव का। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।